नमस्कार, मैं डॉक्टर एम के चौहान। आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल। जब आपकी खांसी में बलगम के साथ खून आता है, सांस फूलती है, सर दर्द होता है, सुस्ती आती है, आपको कमजोरी महसूस होती है, तो आप अपने डॉक्टर से परामर्श लें। दोस्तों, हमारी होम्योपैथी में कुछ ऐसी कारगर होम्योपैथिक दवाएं हैं जो आपकी खांसी को कुछ ही समय में आपको आराम दे सकती हैं। आपको कैसी भी खांसी आए, आप होम्योपैथी में ड्रोसेरा रोटेंडिफोलिया क्यू, इसका मदर टिंचर विषबुद्ध दवा आधे कप पानी में सुबह दोपहर शाम 1 हफ्ते तक लें, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। जब आपकी खांसी में बलगम भी आते हैं, साथ साथ गले में खराश रहती है, आप जस्टिसिया एडो क्यू, एक दवा होती है होम्योपैथी की, इसको विषबुद्ध दवा आधे कप पानी में सुबह दोपहर शाम 15 दिन तक लें, आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। बलगम वाली खांसी हो या बलगम न आए, उसके लिए भी एक विजल मिक्सर हमारे पास होम्योपैथिक में दवा है। बहुत ही असरदार दवा है खांसी की, हमने बहुत सारे मरीजों को दिया है। किसी भी प्रकार की खांसी आने पे वो लोग भागे चले आते हैं और इस सिरप को मांग के ले जाते हैं। 1 कप सिरप है दोस्तों, स्टोडल कप सिरप। स्टोडल कप सिरप है दोस्तों, इसका 10 ml दवा 10 ml पानी में सुबह दोपहर शाम कम से कम 10 दिन तक लें, आपकी कैसी भी खांसी रहेगी, किसी भी प्रकार की खांसी, कितना हो पुरानी खांसी हो, उसको ठीक करने में बहुत ही लाभदायक है ये। अगर आपकी खांसी एलर्जिक है, आप धुआं से, धूल से और धूम्रपान से बचें, आपके लिए यही सबसे बेहतर विकल्प होगा। इसके बाद भी अगर आपकी खांसी आती है तो आप मास्क का प्रयोग करें, गर्म पानी पिएं और अंत में कुछ घरेलू उपचार जो आपको हमेशा के लिए चुस्त तंदुरुस्त रख सकते हैं, खांसी से बचा सकते हैं। आप धूल से, धुआं से और धूम्रपान से बचें, गर्म पानी का सेवन करें। गर्म पानी का सेवन करने से गले की जो खराश होती है दूर होती है, जो इसमें बैक्टीरिया होते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, हमारी गले की खराश को जल्दी से राहत पहुंचती है। जिसमें आपको धूल, धुआं और धूम्रपान से बचना होगा। अगर आप इससे बच जाते हैं, आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। मास्क का प्रयोग करें धूल से और धुएं से बचने के लिए। अगर वीडियो पसंद आई हो दोस्तों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी वीडियो आप तक पहुंच सके। अपने आसपास सफाई रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय होम्योपैथी।